एक सिलेंडर देख गौरी चनिक पैकिंग छोटी मुखी है खीर देखी जाएगी। ग्रीस कर ग्रीस जबरदस्त। ओके सर्वसां उस्ताद जी। चलो लाओ चावल लाओ ओके हो गया बस ऐसे लगे बड़ी बड़ी अंडे अंडे नहीं लगाए इसमें? नहीं सारे अंडे वाले नहीं इसे इधर ला दो अंडा। तो ला दो जी अंडा ला दो अंडे छिल के दो लाओ जल्दी जल्दी मार मार है मार यार मारो जल्दी कर 10 लाख किधर है इसका?